आज मैं आपको रेसिपी दे रही हूँ जुकाम के लिए। जुकाम, खांसी, बलगम वगैरह हो जाती है तो ये घरेलू काढ़ा है, बहुत ही कारगर है और फ़ायदेमंद है। ये काढ़ा लेने के बाद आपको बाज़ार की दवाई लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाया जाता है। काढ़ा बनाने के लिए मैंने इस तरह का एक पतीला लिया है। इसमें मैं डालूंगी 250 ml पानी। गैस की फ्लेम मैंने ऑलरेडी ऑन कर दी है और अब हम इस पानी को अच्छे से उबाल लेंगे। तो देखिए, मैंने जो पानी रखा था उसमें काफ़ी अच्छा उबाल आ चुका है। उबाल आने के बाद अब हम इसमें डालेंगे एक दालचीनी, एक टुकड़ा लिया है मैंने, इसको डाल देंगे। 2 छोटी इलायची लिए, इसको भी डाल देंगे। 3-4 मैंने यहाँ पे लौंग लिया है और यहाँ पे मैंने दरदरी अजवाइन लिए, ये मैंने करीब 1 टीस्पून लिए, इसको भी हम इसमें डाल देंगे। साथ ही यहाँ पे मैंने ग्रेट किया हुआ अदरक लिया हुआ है, ये भी करीब 1 टीस्पून है, इसको भी डाल देंगे। और यहाँ पे हमें डालना है 1/4 टीस्पून काला नमक, ब्लैक सॉल्ट। अब हम इसमें डालेंगे 1/4 टीस्पून हल्दी। 7-8 काली मिर्च को दरदरी कूट ली थी, को भी मैं 1/4 टीस्पून डाल रही हूँ। और अब लास्ट में मैं इसमें तुलसी के पत्ते डाल रही हूँ, ये मैंने 8-10 पत्ते लिए हैं तुलसी के, ये भी इसमें डालेंगे। अब इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिला लेना है और मैं गैस की फ्लेम को लो कर दे रही हूँ। और अब जो हमने पानी लिया था ना 250 ml, अब इसको हमें आधा करना है। लगभग ये 125 ml होनी चाहिए, करीब 125 ml तक आधी बॉयल होने के बाद होनी चाहिए। तो हम इसको मीडियम आंच पे करीब 15-20 मिनट के लिए, जब तक ये आधी ना हो जाए, इसको हमें बॉयल करना है। अब इसमें जो लौंग डाली हुई है, जो हमें जुकाम हो जाता है तो सांसों में दुर्गंध आने लगती है, गले में खराश होने लगती है, ये उसको ठीक करती है। काली मिर्च जो हमने डाली है वो हमारा जुकाम में जो कफ बन जाता है उसे ख़त्म करती है और भूख को बढ़ाती है। देखा होगा आपने, जब जुकाम होती है तो कुछ खाने का मन नहीं करता। और जो दालचीनी है, दालचीनी जुकाम में जो गले में दर्द होता है और छाती में दर्द होने लगता है, तो दालचीनी डालने से गले में और छाती में दर्द में आराम मिलता है। और तुलसी की पत्तियाँ, सर्दी है, आपको जुकाम है तो हल्का बुखार भी आ जाता है, जुकाम में ऐसा लगता है जैसे बुखार हो रहा है, तो तुलसी की पत्ती डालें, वो आपको बुखार जो महसूस हो रहा है वो ख़त्म होगा। और अजवाइन है, अजवाइन खांसी में काफ़ी आराम देती है। अदरक भी आपको पता है कि उसको हम खांसी में यूज़ करते हैं। अदरक का रस निकालकर उसको शहद के साथ देते हैं तो खांसी में हमें आराम मिलता है। और हल्दी में एंटीबायोटिक है, जो जल्दी से हमारा जुकाम जो लगा हुआ है उसकी कीटाणुओं को मारेगी और जल्दी से हमारे जुकाम को ठीक करेगी। तो देखिए, 15 से 20 मिनट मैंने इसको धीमी आंच पे बिल्कुल उबाल लिया था और ये देखिए, ये बिल्कुल आधा हो चुका है। जितना मैंने 250 ml पानी डाला था उसका आधा हो चुका है। अब हम इसको ठंडा कर लेंगे, नॉर्मल पीने लायक, गुनगुना। उसके बाद मैं इसको बताऊंगी आपको कैसे लेना है। तो देखिए, मैंने इसको ठंडा कर लिया गुनगुना होने तक। अब हम इसको छान लेंगे एक जार में। बिल्कुल दादी नानी के नुस्खों वाला ये काढ़ा बन के तैयार हो चुका है। इसको अगर आप दिन में 3 बार लेंगे तो आपको कोई दवाई लेने की ज़रूरत नहीं है। अब मैं आपको बताती हूँ इसको लेना कैसे है। इस तरह का मैंने एक ग्लास लिया है, इस साइज़ का आप कोई भी ग्लास ले सकते हैं। इसमें मैं इसको आधा फिल करूँगी, देखिए इस क्वांटिटी में हमें लेना है। और इस पर मैं डालूँगी 1 टीस्पून शहद। शहद डालने टाइम आपको ध्यान रखना है, शहद कभी भी उबलते हुए पानी में या फिर ज़्यादा गर्म पानी में आपको नहीं डालना है। तो देखिए, ये काढ़ा हमारा पीने के लिए तैयार है। इसको आपको दिन में 3 बार लेना है, सुबह के नाश्ते के बाद, दिन के लंच के बाद और रात को सोने के टाइम। और अगर आप इसको लेने के बाद अच्छी नींद लेते हैं तो ये और भी अच्छा है। और रात को तो इसे बिल्कुल लेना ना भूलें, क्योंकि उसके बाद आप अच्छे से सोते हैं 7 से 8 घंटे, तो ये काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा। अगर आप इसे बड़ों को दे रहे हैं तो आपको इसे इस मेजरमेंट में देना है, और अगर आप इसको बच्चों को दे रहे हैं तो इसको आपको आधी करके देनी है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें। हमारे पेज पे नए हैं तो इंडिया का तड़का को फॉलो कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो मिस ना हो। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।